अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह से ये येलो रैगनिक का चिक है और ये बड़े वाला है। माशाल्लाह दो चिक आए हैं इस ब्रीड में। आपको इनके पेरेंट्स की भी वीडियो में दिखाता हूँ। माशाल्लाह बस ये वाला जो है ब्रीडर पे है, जिनके मैंने चिक्स आपको दिखाए हैं अभी। माशाल्लाह जो मेल होगा उसके जो नेक होगी उस पर गानी होती है, फीमेल के नहीं होती। तो इससे हम वाज़े पता चल जाता है मेल फीमेल का।